नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। मैं आपका दोस्त सचिन आज आपके सामने करने वाला हूं दो फ़ोन की अनबॉक्सिंग। एक है सोएस कंपनी का और दूसरा है एनिका कंपनी का। बहुत ही अच्छे फ़ोन है, बहुत छोटे फ़ोन है, इन्हें हम मिनी एंड्रॉयड फ़ोन कहते हैं। आप देख सकते हैं ये एनिका कंपनी का फ़ोन है, बहुत ही बढ़िया फ़ोन है और आपको मैं दिखाता हूँ इसे निकाल के। और इसके साथ ये यूज़र मैनुअल की थोड़ी गाइड्स दी हुई है, इसको हम साइड में रख देते हैं और इसके बॉक्स में देख लेते हैं अभी क्या क्या है। एक ये छोटा सा कवर मिला है हमें और ये है हेडफोन और ये चार्जिंग केबल, यूएसबी केबल जिसे हम बोल देते हैं, और ये इसका पूरा बॉक्स हम साइड में रख देते हैं। अब हम देखते हैं एनिका कंपनी का फ़ोन। इसके ऊपर से ये जो डिस्प्ले पे एक पॉलीथीन लगाया हुआ है, इसको हटा के हम इसे देखेंगे। बहुत ही अच्छा सुंदर प्यारा फ़ोन लग रहा है। आप देख सकते हैं इसके अंदर है 5 मेगापिक्सल का कैमरा और ये मैं कहूँ तो मेरी चारों उंगलियां जब मैं साथ मिलाकर इसके अपने हाथ पर रखता हूँ तो उतनी ही इसकी बड़ी लंबाई चौड़ाई है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। इसका लुक जो है सेम टू सेम आईफोन की तरह लगता है। ऐसा लगता है जैसे कि हमने छोटा आईफोन अपने हाथ में पकड़ लिया है। आप देख सकते हैं मैंने दूसरा फ़ोन लिया हुआ है, इसका नाम है सोएस कंपनी का मिनी एंड्रॉयड फ़ोन। चलिए देखते हैं इस वाले फ़ोन को, एनिका कंपनी के फ़ोन को। आप देख सकते हैं पीछे से कितना प्यारा ग्लोसी लुक है और ये दोनों फ़ोन लगभग बराबर ही हैं। और मैं कहूँगा कि आप सोएस कंपनी का अगर फ़ोन खरीदना चाहें तो खरीद सकते हैं। बहुत ही अच्छा बेहतरीन गुड लुकिंग मिनी एंड्रॉयड, 5 मेगापिक्सल कैमरा और इसका जो रैम है वो चेंज हो सकती है, 1 2 3 4 GB तक इसकी चेंज हो सकती है और 128 GB का मेमोरी कार्ड तक पड़ सकता है इसमें। परंतु दोस्तों ये एनिका कंपनी अलग अलग मॉडल निकालती है जिसमें ये चेंज होता रहता है। तो आप देख सकते हैं ये फ़ोन कितना प्यारा फ़ोन लग रहा है और इसमें कोई कमी नहीं है। आप इसको अपने सेकेंडरी फ़ोन की तरह यूज़ कर सकते हैं बड़े ही आराम से। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसका सिम स्लॉट निकाल कर देख लेते हैं। ये हाइब्रिड सिम स्लॉट है और आप देख सकते हैं इस फ़ोन में भी ऐसे ही निकलता है। दोनों फ़ोनों में सेम है, सब कुछ फीचर्स वगैरह सारे फीचर्स सेम हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बता दूं, इसमें हम 2 सिम डाल सकते हैं या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं, क्योंकि ये हाइब्रिड है। हाइब्रिड का मतलब ये होता है कि एक सिम और एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं या फिर 2 सिम डाल सकते हैं। उसमें ऑप्शन होता है, एक सिम तो डलती है परंतु दूसरा मेमोरी कार्ड या सिम आप चूज कर सकते हैं। क्योंकि ये बहुत छोटा फ़ोन है, इसमें इसलिए बहुत ज़्यादा इन चीज़ों पर ध्यान किया गया है। बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्टली अरेंज किया गया है इसका इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम। तो हम दोनों में सिम डाल के इसको चालू करके देखेंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं इसको चालू करके। अब हमने सिम स्लॉट में सिम लगा दी है, अब इसे इसके अंदर इंसर्ट करेंगे और फिर हम इसको ओपन करके देखेंगे। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर फ़ोन लगता है मुझे। दोस्तों मैं एक सेकेंडरी फ़ोन की तरह इसको हमेशा यूज़ करता हूँ, हमेशा मेरे साथ रहता है, हमेशा मेरी जेब में रहता है। अलग अलग प्रकार के लोग फ़ोन खरीद लेते हैं, उन्हें चलाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता है। देखिए दोस्तों, इसमें आप फ़ोटो खींच सकते हैं, व्हाट्सएप चला सकते हैं, फेसबुक चला सकते हैं। जो एक सिंपल से एंड्रॉयड फ़ोन में होता है वो सब कुछ आप इस फ़ोन में कर सकते हैं। और यहाँ तक कि आप इससे वीडियो भी बना सकते हैं और मतलब किसी के साथ चैट भी कर सकते हैं। गिर जाए तो टूटता नहीं है इतनी आसानी से। आप इसको 15 फीट की ऊंचाई से भी गिरा देंगे तो इतनी आसानी से नहीं टूटने वाला है। परंतु दोस्तों ध्यान रहे, ये बड़े आसानी से खो जाते हैं क्योंकि बहुत छोटे होते हैं। हमारी जेब से कब निकल जाए हमें पता नहीं चलता। आप देख सकते हैं इसका जो होम पेज है वो ये है। होम बटन हम दबाते हैं जैसे कि आईफोन में होता है, उसी प्रकार से इसमें लुक आता है। परंतु दोस्तों ये दोनों में थोड़ा अलग अलग सिस्टम होता है। आप देख सकते हैं, देखिए मेरे हाथ में राइट साइड में जो फ़ोन है इसमें केवल 2 लेयर आ रही हैं ऐप्स की, और जबकि मेरे लेफ्ट हैंड में 3 लेयर आ रही हैं। तो इस प्रकार से थोड़ा सा चेंज होता है क्योंकि इसमें ऐप्स को जब हम क्लिक करते हैं तो एक साथ 2-3 ऐप्स पर क्लिक हो जाता है, इसलिए इसमें थोड़ा ये बड़ा आइकन दिए होते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मैंने ओपन कर लिया है और इसमें कितना अच्छा लुक आ रहा है। अभी मैंने ऊपर से इसकी पॉलिथीन हटा दी है, अब और भी इसका ग्लोसी लुक आपको दिख रहा होगा और बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर, बहुत ही स्मार्ट फ़ोन है। मतलब इसे अगर आप खरीद लेंगे तो आपको एक सेकेंडरी फ़ोन की जो ज़रूरत होती है वो बड़े आराम से पूरी हो जाएगी। इसमें वाईफाई है, ब्लूटूथ है और ऐप्स वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हैं, यूट्यूब चला सकते हैं। कैमरा इसका बहुत अच्छा है, मतलब इसमें आपको कोई भी कमी फील नहीं होगी। आप देख सकते हैं कितने प्यारे इसमें फंक्शंस हैं। तो चलिए आगे देख लेते हैं थोड़ा। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसका कैमरा ओपन करके देखते हैं। कैमरा भी बहुत ही प्यारा कैमरा है। अब हमने एक फ़ोन में ऑन कर दिया है, दूसरे फ़ोन का भी ऑन करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं
कितना प्यारा लुक है। परंतु दोस्तों मैं आपसे कहूँ तो इसमें OS का फ़ोन जो है, सॉरी OS का जो फ़ोन है बहुत ही बेहतरीन फ़ोन है और लुक बहुत प्यारा लगता है, बिल्कुल सेम टू सेम आईफोन, मतलब सब कुछ सेम टू सेम आईफोन की तरह होता है। परंतु दोस्तों एक बात का ध्यान रखें, ये एनिका कंपनी का फ़ोन जो है वो काफ़ी अच्छे फ़ोन आते हैं, कैमरे क्वालिटी सारी चीज़ें बड़ी अच्छी होती हैं, बिल्कुल डिटेल्स में फ़ोटो लेता है, कोई कमी इसमें फील नहीं होती है। काफ़ी बेहतरीन फ़ोन है, दोनों आप देख सकते हैं, दोनों बराबर हैं और लुक में भी बहुत अच्छे हैं, दोनों ब्लैक हैं। आप चाहें तो इसमें गोल्डन कलर या फिर ऑरेंज कलर भी ले सकते हैं, परंतु दोस्तों ब्लैक कलर सबसे अच्छा होता है, सबसे प्यारा लगता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस प्रकार की वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और वीडियो को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।